नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल फील द व्हील पे। मैं हूं आपका दोस्त और जे। दोस्तों आज मैं एक अनबॉक्सिंग करने वाला हूं हेलमेट का। ये मेरा हेलमेट का पहला अनबॉक्सिंग होगा। इससे पहले जो हेलमेट मैं यूज करता था वो एक बार दिखा देता हूं आपको। तो ये है स्टड्स का हेलमेट है, क्रोम एलाइट इसका जो मॉडल है, ये वाला मैं यूज करता था। ये मैं एक चलती हुई दुकान से लिया था। ये वाला वाइजर जो आपको दिखाई दे रहा है, ये एक्चुअली टूट गया था ओरिजिनल वाला, और बहुत स्क्रैच भी लग गया था, और अभी भी इसमें बहुत सारा स्क्रैचेस है। और अभी प्रॉब्लम ये हो रहा है, मैं इसको बंद कर रहा हूँ, ठीक से बंद नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ से जो विंड फ्लो है होता रहता है, तो बहुत प्रॉब्लम होता है, जिसकी वजह से मैं ये हेलमेट अभी चेंज करने की मूड पे था और चेंज कर लिया। और चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं, उसके बाद बताते हैं। इसका अनबॉक्सिंग करने से पहले मैं बता देना चाहता हूँ, ये मैंने खरीदा था फ्लिपकार्ट से। इसका रीजन ये है कि फ्लिपकार्ट में जो 1000 रुपए का ये मिल रहा था, 1250 रुपए एमआरपी लिखा है, 1250 से कम ही मिलेगा। ये तो नॉर्मली है, हेलमेट का प्राइस हमेशा एमआरपी से कम में ही दिखता है। लेकिन मेरे पास एक कूपन था, कुछ 750 रुपए के आसपास कूपन था, और मुझे कुछ 250 रुपए पे करना पड़ा, तो मुझे ये 250 रुपए में मिला। तो कूपन किसका था वो बाद में बोलेंगे। अभी इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या है। ये अनबॉक्सिंग कैमरे के सामने ही हो रहा है, और मुझे डाउट लग रहा है इसमें क्या है, क्योंकि ये बहुत ही हल्का है। वेट जैसे कुछ मालूम ही नहीं पड़ रहा है इसका क्या वेट है, बहुत ही कम है। चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं अंदर में कुछ है कि नहीं। हेलमेट है तो जरूर इसका रिव्यू मैं करूंगा। बहुत अच्छा कुछ सेटअप नहीं है मेरे पास, तो जो सेटअप है उससे काम चलाना पड़ेगा। ये कुछ दिया है, क्या चीज़ है पता नहीं, कुछ लॉक टाइप का होगा शायद, कुछ सिक्योरिटी का होगा जब ये आया था। चलिए पहले अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं। अच्छा, तो बॉक्स के अंदर जो हेलमेट का बॉक्स जो सील्ड नहीं है, शायद ये ऐसा ही है। ये आप जैसे देख सकते हैं, इसका बॉक्स में ये वेगा का है। वेगा का मॉडल नंबर नहीं दिख रहा है इधर। अच्छा खोल लेते हैं, उसके बाद देखते हैं वेगा का ये हेलमेट है। अच्छा सा एक बैग में दिया है, अच्छा सा एक बैग में दिया है, और बॉक्स में कुछ नहीं है। तो है इसके अंदर हेलमेट ही है। तो ये रहा हेलमेट। चलिए इस हेलमेट का आगे पीछे एक बार अच्छी तरीके से देख लेते हैं।
हेलमेट का जो मॉडल नेम है ये यहाँ पर लिखा हुआ है क्रक्स। बहुत ही सॉफ्ट मटेरियल है और अंदर का जो कपड़ा वगैरह है वो भी बहुत अच्छा सॉफ्ट है। बेल्ट का क्वालिटी अगर देखेंगे, यहाँ पर भी छोटा जो सपोर्ट है इसमें भी थोड़ा सा देख रहा हूँ कुशन दिया हुआ है। बेल्ट का भी क्वालिटी अच्छा ही है। ये जो मटेरियल है ये फील तो हो रहा है मुझे प्लास्टिक का ही है। ये भी प्लास्टिक का ही है टोटल। ये बहुत मेरे हिसाब से बहुत छोटा दिया है। ये थोड़ा सा और बड़ा होता तो अच्छा होता, क्योंकि नहीं तो बार बार मुझे ये चेंज करना पड़ेगा अगर किसी और को हेलमेट पहनना पड़े तो उसी टाइम में। इसका जो साइज़ है आप देख सकते हैं 600 मिलीमीटर है। मीन्स ये लार्ज साइज़ है जो नॉर्मल होता है। मैक्सिमम टाइम में आप जब भी ख़रीदते हो हेलमेट तो लार्ज साइज़ का ही सबसे ज़्यादा अवेलेबल मिलता है। स्मॉल और एक्सेल साइज़ का बहुत कम मिलता है। चलिए अभी इसको पहन के देखते हैं कि कैसा फील होता है। तो हेलमेट ही है और बहुत अच्छा तरीके से पैक करके दिया है एक बैग के साथ। तो इसको मैं पहनूंगा, पहन के आपको बताऊंगा कैसा है। दिखने में अच्छा है। 1000 रुपये में इसका वेगा का क्वालिटी अच्छा ही रहता है। और ये जो हेलमेट मैंने लिया है ये फ्लिप अप है, तो ये बटन प्रेस करके आप इसको इस तरीके से भी यूज कर सकते हैं। तो एक हाफ फेस हेलमेट हो गया, तो ये फुल फेस हो गया। तो इसको पहन के देखता हूँ मेरे साइज में ठीक ठाक आता है कि नहीं आता है। तो हेलमेट तो काफ़ी अच्छा फिटिंग्स मेरे सर के लिए एकदम परफेक्ट फिटिंग्स हुआ है। तो ये देख सकते हैं आप, एकदम मेरा हेलमेट परफेक्ट फिटिंग हुआ है। मैं आपको एक बार घुमा के दिखा देता हूँ। तो चारों तरफ से कैसा लगा मैंने देखा, इसको भी निकाल देते हैं। और इसका क्लैरिटी, यहाँ पर कुछ वार्निंग दिया हुआ है, आप अगर पढ़ सकते हैं तो एक बार देखिए। यहाँ पर कुछ वार्निंग लिखा हुआ है, आप अगर पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हैं। तो इसको मैं उतार रहा हूँ। ये बहुत सारे हेलमेट में ये ऊपर में जो लेवल ये वाला रहता है लिखा रहता है कि स्क्रैच रेजिस्टेंस, लेकिन जो भी मैंने मिड रेंज का या फिर लो रेंज का हेलमेट अभी तक देखा है कोई भी स्क्रैच रेजिस्टेंट होता नहीं है। तो इसमें फिलहाल कोई स्क्रैच अभी कुछ नहीं है। जिन लोगों को चश्मा पहन के या फिर सनग्लासेस पहन के बाइक चलाना पड़ता है, हेलमेट तो ऐसे ही करके पहनना पड़ता है। तो अगर ये हेलमेट में पहनेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बहुत आसानी से पहन सकते हैं। मैं एक बार चश्मा पहन के ये वाला निकाल के देखता हूँ नीचे आता है कि नहीं, चश्मा पे लगता है कि नहीं लगता है। नहीं, चश्मा पे एकदम ही नहीं लगता और बहुत अच्छे तरीके से फिट हो जाता है। तो हेलमेट का फिटिंग्स, क्वालिटी मुझे बहुत अच्छा लगा। हर एंगल से मुझे बहुत अच्छा लगा हेलमेट पहन के। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो जरूर लाइक बटन को प्रेस कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और आपके पास कौन सा हेलमेट है कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट डालिएगा। और ये वाला हेलमेट अगर आपके पास है तो जरूर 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 कमेंट डालिएगा। टाटा। घुमा के दिखा देता हूँ।
देखा, इसको भी निकाल देते हैं और इसका क्लैरिटी देखते हैं।